अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल आर्ट ऑफ फैशन ब्यूटी। व्यूअर्स, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं आजकल जो इन फैशन में आई मेकअप्स के कलर वो मैं लाई हूँ आज अपनी इस वीडियो में आपके लिए। होप करती हूँ आप लाइक करेंगे। और 5 मेथड मैंने आपको बताया, मतलब 5 स्टेप मैंने आपको इस पिक में दिखा रही हूँ आई मेकअप के। अगर आप इस तरीके से स्टार्ट टू एंड फॉलो करेंगे तो आपका आई मेकअप एक बहुत अच्छी लुक देगा। और व्यूअर्स, आप लाइनर मस्ट अप्लाई किया करें, मस्कारा अप्लाई किया करें। और जिनकी आंखें छोटी सी हैं वो नीचे भी काजल लगाया करें ताकि उनकी आंखें बड़ी नजर आए। और इस तरीके से अगर आप